तो ये किस चीज़ का दवाई है? हाँ, स्ट्रॉबेरी। ये स्ट्रॉबेरी है, स्ट्रॉबेरी खा सकते हैं ये? अरे आराम से खाइए ना, खाइए। अरे थोड़ा थोड़ा खट्टा टाइप होगा। बहुत है इधर। खाइए, ये देखिए, अरे कितना स्ट्रॉबेरी हो गया ये देखिए। ये, अरे बाप रे। हम किस मेडिसिन को ढूंढ रहे हैं? ये देख, मैं आपको दिखाऊंगा। इसको तोड़ना बहुत मुश्किल है। अच्छा, काटता है, वो ये कांटे वाला। कांटे वाला। कल काटे माँ। अरे भाई तू इतना ऊपर क्यों लगा है? जरा जा, ये तो बहुत ऊपर का लग गया। हाँ, काटता तो है। काटेगा ये। ये किस काम में लगता है? अभी हम दिखाएंगे आपको। ओके, दिखाइए। ये हुआ, हाँ, ये साफ किया, साफ हो रहा है, और साफ हो रहा है, हो रहा है। मैं इसको खा रहा हूँ, मेरे को टॉन्सिल हुआ है, इससे बहुत बढ़िया दवाई होता है। टॉन्सिल का दवाई होता है। अभी इसको खा रहा हूँ, मेरा गर्दन में दर्द करेगा ये। हाँ, काफी दर्द होगा ये। गर्दन में वो मेडिसिन का काम करेगा। काम करेगा, दर्द होने से काम कर रहा है। हाँ। क्या टेस्ट कैसा है? ऐसा लगता है जैसे मैंने गुआ सुपारी खाया है। गुआ सुपारी खाए हो? ऐसा अच्छा, टेस्ट आ रहा है। अच्छा अच्छा। ये चबा के फेंक देते हो, रस लेके, रस को अंदर ले लेते हो, फिर चबा के फेंक दे रहे हो? दिन भर में इसको 5-6 तो खाना है। 5-6 तो खाना है। हाँ, कितने दिन में ठीक हो जाएगा? शाम तक। शाम तक ठीक हो जाएगा? छू मंतर हो जाएगा एकदम टॉन्सिल। अभी मेरा गला दबा हुआ है, अभी अच्छे से ये खाऊंगा। हाँ, तो मैं आपके साथ आपके तरह बात कर सकता एकदम मेरे गले की तरह बात कर सकते। थोड़ा भी दर्द नहीं हुआ। अच्छा, तो चले, चलिए फिर। थैंक यू फॉर